ये चम्मच, अरे क्या बात है, ये चम्मच ये बताएगा 2 मिनट में आपके अंदर छुपे हुए 7 ऐसे रोगों को जिसका टेस्ट करवाने जाएं तो डॉक्टर लोग 1500 रुपये लेंगे टेस्ट के। लेकिन मैं बताऊंगा 2 मिनट में घर पे बैठे कैसे जाने अपने रोग, और ये मैं बताऊंगा 2 मिनट में। देखें कैसे। आप सुबह खाली पेट उठे, कुरला नहीं करना, पानी नहीं पीना, लेकिन एक चम्मच ले लेना, उसको अपनी जीभ पर 2 मिनट इसको जीभ पर चलाते रहें। इसके अंदर आपकी लार्वा आ जाएगा, थोड़ा थोड़ा पानी सा लग जाएगा, तो गंदगी है वो लग जाएगी। पहले देखिए इसको सूंघेंगे, अरे इसमें गंदी बदबू आ रही है तो समझो भी आपका पेट खराब हो गया। यदि आप इसको दोबारा सूंघने से ऐसे करते हैं तो अब मीठी मीठी खुशबू आ रही है, मीठी मीठी खुशबू आ रही, अरे शुगर का रोग हो गया, घर में बैठे जान रहे। फिर सूंघे, अरे अल्मुनियम की बदबू आई, अल्मुनियम की बदबू, आपका तो किडनी खराब हो गई। देखो एक चम्मच बता रहा है। अब इसको ना एक पॉलीथीन में रख दिया मैंने, देखिए ये 2 मिनट ऐसी गर्म सूरज की धूप में रख दो या तेज लाइट में रख दो इसको। अभी देखिए इसके अंदर ऐसे चमत्कार नजर आएगा, आप घर में बैठे इसका इलाज कर रहे हैं। देखिए यदि इसके ऊपर ये पीला रंग है, पीला पीला रंग है, इसके पीले रंग की धब्बे पड़ गए हैं, तो आपका थायराइड बढ़ गया। थायराइड कैसे, हाँ इन रोगों का मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन एक मैं काढ़ा तैयार कर रहा हूँ जो इस सभी रोगों का इलाज भी है, और आपको घर बैठे कहीं डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा और इसका इलाज भी हो जाएगा। अरे बात सुनो, ये इसके ऊपर सफ़ेद रंग आ गया, सफ़ेद सफ़ेद धब्बे पड़ गए, तो आपकी छाती में इन्फेक्शन हो गई है, खांसी है, सांस होने लग गया है, दमा है। अरे ये तो सर्दियों में रोग होने लग जाता है, नज़ले जुकाम का रोग हो गया है, और ये रंग इस पे सफ़ेद आ गया है। सफ़ेद रंग से आपके चम्मच पे धब्बे पड़ गए, तो आपका ये जो छाती का रोग है ये आपको होने लग गया है। अरे ये इसमें नारंगी धब्बे पड़ गए हैं, नारंगी से धब्बे पड़ गए हैं, ये नारंगी है, ये नारंगी धब्बे पड़ गए हैं, तो ये आपकी किडनी का रोग शुरू हो गया है। ये देखो किडनी में पथरी हो गई है या सूजन हो गई है, या लोग डायलिसिस भी जाने लग जाते हैं, तो इसके पहले ना ऐसे आपको झेलना पड़े तो मैं पहले ही बता दूंगा, एक काढ़ा तैयार कर रहा हूँ वो मैं बाद में बताऊंगा। लेकिन यदि इसके ऊपर ये बैंगनी धब्बे पड़ गए, ऐसे बैंगनी धब्बे पड़ गए, तो ये दिल का मरीज है, हार्ट की मरीज है, या तो आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, या आपके अंदर हार्ट की प्रॉब्लम आ गई, ब्लॉकेज आ रही है, या आपको दिल की कोई ना कोई समस्या जरूर है, धड़कन बढ़ रही है, हार्ट पैल्पिटेशन वो ज़्यादा हो रही है। तो ये साथियों अब मैं काढ़े का बता रहा हूँ, काढ़ा कैसे बनाना है। काढ़े में ये बन रहा है, आप 5 नीम के पत्ते, 5 तुलसी के पत्ते, 5 पीपल के पत्ते, 5 ऐसे नीम के पत्ते जरूर लेने हैं, और पीपल के पत्ते, काली मिर्च 5 डाल लो, 5 काली मिर्च डालेंगे। तो ये पानी में आधा किलो पानी में उबलना रख दिया मैंने। उबल के जब ये देखो आधा उबल रहा हो तो ये भाप आ रही है, तो इसको भाप को लेंगे तो सांस वाले मरीज को एकदम फायदा होगा। सांस वाला मरीज
भाप ले इस काढ़े की, तो उसका सांस उसी वक्त ठीक होने लग जाता है। और फिर ये काढ़ा तैयार हो गया। देखो हमने पूरा गिलास भर के पानी में डाला था और आधा रह गया है। इसमें शहद मिला के, कोई मीठा शहद मिला के इसको ना घूट घूट पीना है। देखिए इसको घुट घुट करके पी जाना है। थोड़ा सा आप देखेंगे, लेकिन आराम से पीना, कि जल्दी जल्दी ना पी जाए। एक एक घुट भर के। छाती के सभी रोग इससे, लगभग सभी, हार्ट का, इसमें अर्जुन शाल भी डाल लेना, हार्ट के लिए भी ठीक है। थायराइड के लिए, छाती के रोगों को तो रामबाण असर करेगा, क्योंकि इसमें छाती के रोगों को, सर्दियों में आम लोगों को सांस की तकलीफ हो जाती है, खांसी हो जाती है, नज़ला हो जाता है, छाती के दर्द होने लग जाती है, हार्ट में की पैल्पिटेशन